हमारे बेडरूम में पीछे की साइड पे एक विंडो बनी हुई है, तो उधर बंदर आ गया, छोटा सा बंदर का बच्चा, और वो हम लोगों से खेल रहा था। तो हम लोगों ने फिर उसको थोड़ा सा परेशान करा, खेला उसके साथ। छोटा सा था, इतना क्यूट सा प्यारा सा लग रहा था, तो हम लोग उसको देखते रहे। फिर हस्बैंड आए तो उन्हीं ने उसको एक बनाना दिया, तो उस वो बनाना लेके विंडो खोल के उसको बनाना पकड़ाया, और वो खुशी खुशी बनाना लेके भाग गया। मैं अपना फ़ोन की फ्लैश लाइट उसको दिखा रही थी, तो वो उसको देख के छुप रहा है, खेल रहा है, लाइट को देख के बार बार इधर से उधर, उधर से इधर हो रहा है, तो हम लोगों को मज़ा आ रहा था।